आज हम बात करेंगे आस्था काइंड डीएक्स के बारे में। आस्था काइंड डीएक्स सिरप एक सूखी खांसी में इस्तेमाल होने वाला सिरप है। इसको मैंने काइंड कंपनी मैन्युफैक्चर करती है और ये 110 रुपए के एमआरपी में मार्केट में अवेलेबल है। अगर आपको सूखी खांसी है, सर्दी जुकाम की वजह से नाक ब्लॉक हो गया है, गले से काफी घरघराहट आता है, रात में सोते वक्त काफी ज्यादा खांसी आता है, आपके सीने में दर्द होने लगता है, ऐसे स्थिति के लिए आस्था काइंड डीएक्स अच्छा रिजल्ट देता है। तो अगर आपको इस तरह का कुछ स्थिति है तो आप आस्था काइंड डीएक्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अक्सर डॉक्टर द्वारा इस सिरप को दिन में 10 ml 3 बार पीने का सलाह दिया जाता है। स्वास्थ्य और दवा से जानकारी के लिए आप हमारे चैनल डिशन फार्मेसी को सब्सक्राइब करें।